हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एनएस गेम एंड टेक में। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है हमारे एंड्रॉयड मोबाइल को इंटरनेट पीसी पे कैसे सर्व करें। सो गाइस, स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि जितनी भी नई वीडियो आने वाली सबसे पहले आपको मिल जाए। ओके, स्टार्ट नाउ। यूएसबी जो डेटा केबल होती है आप अपने पीसी से कनेक्ट कर दें। इस तरीके से मैंने कनेक्ट की हुई है। उसके बाद आपका मोबाइल पे यूँ कनेक्ट कर दो। ये आप देख सकते हो तो मोबाइल पे कनेक्ट हो चुका है। उसके बाद मेरा एक नोट है, खोल लेता हूँ। ओके, अलाउ। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पहले आपकी सेटिंग, उसके बाद मोर कनेक्शन सेटिंग, बताइए ये मोर कनेक्शन सेटिंग। तो प्लीज़ ब्राइटनेस तेज करिए ताकि आपको सही दिख सके। उसके बाद WLAN हॉटस्पॉट एंड थेटरिंग पे जाना। ओके, उसके बाद ये चेक अनचेक है, USB थेटरिंग ये अनचेक है, इसको चेक कर दो। उसके बाद आप चाहें अपना डेटा ऑन करें, ठीक है, डेटा इसको ऑन कर दें। ठीक है, अब चलते हैं अपने पीसी पे। और ये शो कर रहा है अभी, मैं इसको कट कर देता हूँ और ये येलो डॉट दिखा रहा है, यानी कि हमारा नेट कनेक्शन हो गया है। थोड़ा रिफ्रेश कर लूँ, ये देखो हमारा कनेक्शन ऑन हो गया। अब मैं कुछ गूगल में जाके यूट्यूब या ब्राउज़र ऑन करता हूँ अपना। ये थोड़ा स्लो इस वजह से चल रहा है ताकि क्योंकि मैं रिकॉर्ड स्क्रीन लगाई हुई है, इसकी वजह से मेरा सिस्टम भी थोड़ा हैंग होता है। पर अगर आपके पास अच्छा सिस्टम होगा तो इंशाल्लाह ये चल जाएगा। ओके, मैं यूट्यूब चला के दिखाता हूँ आपको कि ये देखें, मैं कोई भी एक वीडियो भी चला के दिखा देता हूँ। अगर आपको कोई और सवाल जवाब है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे सभी क्वेश्चन करें।